हेलो एवरीवन, वेलकम टू द डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री, फुलसिंह नायक महाविद्यालय पुसद। माय सेल्फ गजानन वी बोरगड़े, वर्किंग एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर इन द डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री, फुलसिंह नायक महाविद्यालय पुसद। वेलकम यू ऑल इन दिस वीडियोज सीरीज ऑफ चैप्टर डाइज, ड्रग्स एंड पेस्टिसाइड्स। जस्ट रिकॉल द लास्ट लेक्चर। इन द लास्ट लेक्चर वी हैव स्टडीड द प्रिपरेशन ऑफ मिथिल ऑरेंज, preparation of methyl orange, which includes two steps. Step one, diazotization of sulfanilic acid, and second step is the coupling of diazo compounds with the dimethyl aniline. Then we have studied the properties and uses of the methyl orange, and then triphenyl methane dyes. Triphenyl methane dyes, some introductory part of the triphenyl methane dyes, such as the which type of the structural unit present in them, the one cunoid ring is there, two benzene ring, cunoid ring is chromophore, etc. So today we are going to discuss about the crystal violet, which is a dye which belongs to the type triphenyl methane dye. Let's start. Crystal violet. Crystal violet. जो ट्राइफिनिल मिथेन डाइज होते हैं उसके जो एग्जांपल्स हमने देखे थे, मतलब लास्ट लेक्चर में उसके नाम लिखे थे, उनमें से एक है क्रिस्टल वॉयलेट। तो आज हमें इसी को डिस्कस करना है, क्रिस्टल वॉयलेट को, इसके प्रिपरेशंस देखनी है और प्रॉपर्टीज़ एंड यूजेस देखने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्रिस्टल वॉयलेट। सबसे पहले देखो, दिस डाई belongs to the type triphenyl methane dyes. That is, the structural unit present in the triphenyl methane dyes is one cunoid ring, and two benzene ring. As you know that this has structure like this, then here are the two benzene rings attached to the this carbon. This structural unit is present in crystal violet, as it is belongs to the type of triphenyl methane dyes. So see here are the groups. Here is nitrogen bearing two methyl group. Now count the valency of this nitrogen, it becomes 4, therefore it carry a positive charge. And this positive charge is stabilized by negative ions, chloride, that is the chloride ion. So we can write here Cl negative. Then here is also same case, here is nitrogens bearing two methyl group, here also nitrogen bearing two methyl group, you can write shortly like this. Okay, so this is the structure of crystal violet. Now look at these structures. The basic structures is a triphenyl methane, and here is the nitrogen bearing two methyl group. Here is the same case. Just here is because of the valency of nitrogens is expand, which becomes 4. So therefore, it carry the positive charge, and this positive charge
इज स्टेबलाइज बाय द प्रेजेंस ऑफ दिस क्लोराइड आयन, दैट इज द नेगेटिव आयन. सो दिस इज द क्रिस्टल वॉयलेट क्लोराइड सॉल्ट, दिस इज द क्लोराइड सॉल्ट. ओके, यहाँ पर क्लोराइड आयन है तो ये क्लोराइड सॉल्ट है, क्रिस्टल वॉयलेट. ठीक है, अब देखते हैं इसके प्रिपरेशन. द प्रिपरेशंस ऑफ दिस क्रिस्टल वॉयलेट इन्वॉल्व टू स्टेप्स अगेन. इट्स इन्वॉल्व टू स्टेप्स, दैट टू स्टेप्स आर preparation of crystal violet, preparation of crystal violet. It involves following two steps. Following two steps. Step one. Preparation of Michler's ketone. Preparation of Michler's ketone. तो हमें फर्स्ट स्टेप में मिचलर्स केटोन को प्रिपेयर करना है. अब मिचलर्स केटोन्स क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर इस मेथड्स में ही आपके समझ में आ जाएगा. सो फर्स्ट स्टेप में हमें क्या प्रिपेयर करना है, मिचलर्स केटोन प्रिपेयर करना है. द प्रिपरेशन ऑफ मिचलर्स केटोन्स इज कैरिड आउट बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ डाइमिथिल एनिलीन एंड कार्बोनिल क्लोराइड वी गेट मिचलर्स केटोन. सी हियर, यूज द टू मोल ऑफ द डाइमिथिल एनिलीन लाइक दिस. दिस इज एन, हियर इज NH2, देन इट इज बिकम एनिलीन. वी वॉन्ट इट्स डाइमिथिल डेरिवेटिव, सो रिप्लेस टू हाइड्रोजन विथ अ टू मिथिल ग्रुप, इट बिकम्स डाइमिथिल एनिलीन. Here required 2 mole of the dimethyl aniline. So here also NCH3 two times dimethyl aniline. Here is hydrogen. Use the hydrogen which is para to this group plus. Carbonyl chloride is COCl2. Here COCl2. Minus HCl, this one and this one. यहाँ पर इस HCl को और इस HCl को रिमूव कर दो और इस कार्बन को इन रिंग के बीच में जोड़ दो, तो ये बन जाएगा इस तरह का स्ट्रक्चर. CH3 टू टाइम्स, लुक एट दिस रिंग. Here NCH3 two times, CH3 two times. Here is C double bond O.
सी डबल बॉन्ड ओ, दिस इज कॉल्ड एज मिचलर्स केटोन्स, ये होता है मिचलर्स केटोन, मिचलर्स केटोन which is an intermediate in the preparation of these dyes, which is obtained in the first step by the combination of dimethyl aniline and carbonyl chloride. So dimethyl aniline, ये है dimethyl aniline के दो molecules यहाँ पर use करो और उसको carbonyl chloride के साथ treat करो, उसमें से minus HCl करना है, हमें मिलता है Michler's ketone. तो Michler's ketones देखो इस तरह का structure है, इस तरह का स्ट्रक्चर्स है जिसमें कि डाइमिथिल एनिलीन की जो दो रिंग्स है उन दो रिंग्स को CO कार्बोनिल ग्रुप ज्वाइन करता है, इन दो रिंग्स के बीच में CO ग्रुप है, ये है मिचलर्स कीटोन. ये एक इंटरमीडिएट है इन द प्रिपरेशन ऑफ दिस डाई, इस डाई के प्रिपरेशन में एक इंटरमीडिएट है, ठीक है. तो हमें जो फर्स्ट स्टेप में मिला है ये मिचलर्स केटोन, इसको हमें सेकंड स्टेप में यूज करना है. सो फर्स्ट स्टेप वी हैव टू टेक द डाइमिथिल एनिलीन 2 मोल एंड कार्बोनिल क्लोराइड, दिस कॉम्बिनेशन गिव्स मिचलर्स केटोन. दिस मिचलर्स केटोन इज इंटरमीडिएट दैट इज ऑब्टेन इन द फर्स्ट स्टेप एंड वी हैव टू इट यूज इन द सेकंड स्टेप. सो सेकंड स्टेप में इसका यूज करते हैं, देखते हैं सेकंड स्टेप में हमें क्या करना है. सो सेकंड स्टेप इज कंडेंसेशन ऑफ मिचलर्स केटोन्स विथ डाइमिथिल एनिलीन. तो सेकंड स्टेप में हमें कंडेंसेशन करना होता है मिचलर्स केटोन्स का विथ डाइमिथिल एनिलीन. फॉर दिस कंडेंसेशन पर्पस वी हैव टू यूज POCl3 और AlCl3, अनहाइड्रस POCl3 या फिर AlCl3. This POCl3 is a phosphoryl chloride or commonly called as phosphorus oxychloride. Phosphoryl chloride या फिर phosphorus oxychloride. Phosphorus oxychloride. तो देखो यहाँ पर हमें anhydrous POCl3 या फिर AlCl3 यूज करना है. AlCl3 तो आपको पता है, ये POCl3 जो है ये फॉस्फोरिल क्लोराइड होता है या फिर इसे कॉमनली फॉस्फरस ऑक्सीक्लोराइड भी कहते हैं. सो वी हैव टू यूज हियर POCl3. नाउ फर्स्ट टेक द मिचलर्स केटोन विच इज here CO group this is Michler's ketones. The condensation of Michler's ketones have to carried out with the dimethyl aniline. So again डाइमिथिल एनिलीन हियर NCH3 टू टाइम्स डाइमिथिल एनिलीन. अगेन द हाइड्रोजन विच इज पैरा टू दिस ग्रुप इज यूज. सी हियर द कंडेंसेशन इज कैरिड आउट, Condensation is carried out in presence of anhydrous POCl3 or AlCl3. Okay. So see here what happen. अभी यहाँ पर क्या होता है देखो, यहाँ पर
लोन पेयर प्रेजेंट होंगे, जो ऑक्सीजन है उस पर लोन पेयर तो होते ही है। ये हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो जाता है, ये कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो जाता है, और ब्रेक होने के बाद ये हाइड्रोजन यहाँ पर अटैच होगा एज अ एच पॉजिटिव यहाँ पर अटैच होगा। अब ये जब इसको अटैच होगा तो यहाँ पर सिचुएशन बनेगी कुछ इस तरह की, इस तरह की सिचुएशन बनेगी सी ओ एच, और ये कैरी करेगा पॉजिटिव चार्ज। अब ये पॉजिटिव चार्ज रिलीज करने के लिए ये बॉन्ड इसके ओपन होगा, मतलब जब भी इस तरह की सिचुएशन होती है तो जो कार्बोनिल कार्बन है जो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट होता है, ये और भी इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट बन जाएगा, क्योंकि अब ऑक्सीजन पे जो ऑक्सीजन है उसका प्रोटोनेशन हो चुका है और उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। जब ऑक्सीजन पे इस तरह का पॉजिटिव चार्ज आएगा तो अब ये आयन्स के तौर पर यहाँ से निकल गया है, तो एच पॉजिटिव जब यहाँ से निकलता है तो यहाँ पे ये रिंग पे निगेटिव चार्ज आएगा, तो रिंग यहाँ पे अटैक करेगी और ये बॉन्ड यहाँ पर ओपन होगा, ये बॉन्ड यहाँ पर ओपन होगा। अब ये बॉन्ड यहाँ पर ओपन होगा तो यहाँ पर क्या बनेगा, OH बनेगा, OH बनेगा, और ये रिंग इस कार्बन को ज्वाइन हो जाएगी। ये बॉन्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर बनेगा OH, और ये जो कार्बन यहाँ से इसको अटैच हो जाएगा। तो क्या करना है यहाँ पर, देखो ये हाइड्रोजन यहाँ पर शिफ्ट करना है, ये बन जाएगा OH ग्रुप, ये बन जाएगा OH ग्रुप, और ये इस कार्बन को यहाँ पर कनेक्ट करना है। सो ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बनेगा। बाकी की जो रिंग्स है वो एज इट इज होगी, उनमें कोई चेंज नहीं करने का। हियर सी, इन दो रिंग को ऐसे ही रख दो एज इट इज। हियर एन सी एस थ्री टू टाइम्स। देन अब ये रिंग यहां से इस कार्बन को अटैच हो रही है, कार्बन कार्बन कपलिंग हो रही है। यहां पर देखो ये कार्बन क्योंकि एच पॉजिटिव के तौर पर निकल गया है तो ये निगेटिव हो जाएगा, और ये निगेटिव इस कार्बन सेंटर पे अटैक करेगा, तो यहाँ पर कार्बन कार्बन कपलिंग हो जाएगी और ये रिंग इस तरह से इस कार्बन, जो ये कार्बन है इसके साथ जुड़ जाएगी। तो देखो एन सी एच थ्री ये एज इट इज, एन सी एच थ्री एन सी एच टू, मतलब दो मिथिल ग्रुप है, एक यहाँ पर एक यहाँ पर, सी एच थ्री एज इट इज। अब देखो क्योंकि ये कार्बन ये यहाँ पे आ गया तो ये बॉन्ड इस पे ओपन हो जाएगा और ये बन जाएगा ओ एच, ये बन जाएगा ओ एच। तो फर्स्ट स्टेप में कुछ इस तरह की रिएक्शंस होती है जिसमें कि ये जो डाईमिथिल एनिलीन है ये इस मेचलर्स केटोन्स का जो कार्बन है उसके साथ जुड़ जाता है, यानी कि यहाँ पर कपलिंग होती है, यहाँ पर कपलिंग होती है। इसमें जब हम कंडेंसेशन कर रहे हैं मेचलर्स केटोन्स का विद डाईमिथिल एनिलीन तो यहाँ पर सीसी कपलिंग हो गई और इस तरह का ये स्ट्रक्चर हमें मिल गया। इसे कहते हैं कलर बेस, कलर बेस, दिस इज कलर बेस। अब जो हमें आगे क्या करना है, ये तो अभी क्रिस्टल वायलेट बना नहीं है, तो आगे क्या होता है देखो, मैं इस तरफ लिखता हूँ ऐसे। हियर वी हैव टू यूज हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl। नाउ ये जो नाइट्रोजन है इस नाइट्रोजन पे लोन पेयर होता है, यस नाइट्रोजन पे लोन पेयर है, सभी के नाइट्रोजन पे लोन पेयर होंगे। यहाँ पे एक लोन पेयर होता है नाइट्रोजन पे, को पता है ना नाइट्रोजन की वैलेंसी 3 होती है तब वो एक लोन पेयर कैरी करता है, तो यहाँ पर एक लोन पेयर है। नाउ दिस लोन पेयर इज इन्वॉल्व इन अ रेजोनेंस विद द रिंग एज इट इज इन कॉन्जुगेशन विद द रिंग सिस्टम, पाई रिंग सिस्टम जो है उसके वो कॉन्जुगेशन में है तो वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो जाएगा कुछ इस तरह से। देखो कुछ इस तरह से इन्वॉल्व हो जाएगा, यहाँ पर ये नाइट्रोजन, यहाँ पर सी एच थ्री है, CH3 है, और ये जो
इसके पास जो इलेक्ट्रॉन पेयर है, नाइट्रोजन के पास जो इलेक्ट्रॉन्स पेयर है वो यहाँ पे शिफ्ट होगा, क्योंकि ये रिंग जो रिंग का पाई कॉन्जुगेटेड सिस्टम होता है उसके साथ कॉन्जुगेशन में है, तो ये रिंग के साथ रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो जाएगा, ये पेयर, ये लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो जाएगा। तो जब ये यहाँ पर बॉन्ड फॉर्म कर लेगा तो ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, और ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, और ये OH ग्रुप यहाँ से निकल जाएगा, ये OH ग्रुप एज अ OH निगेटिव निकल जाएगा। जब ये OH निगेटिव यहाँ से निकलेगा, देखो ये तो एसिड है, यहाँ पर पॉजिटिव है, तो OH निगेटिव और ये एच पॉजिटिव माइनस H2O इसमें से निकलेगा। अब यहाँ पर जो ये क्लोराइड आयन बचता है वो क्लोराइड आयन इसको स्टेबलाइज करने में हेल्प करेगा। अब देखो इसका स्ट्रक्चर कैसे बनता है, जो कि फाइनल क्रिस्टल वॉयलेट का स्ट्रक्चर है। ये इलेक्ट्रॉन जब यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर डबल बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, तो ये दो रिंग में एज इट इज लिखता हूँ, ये दो रिंग एज इट इज लिखो, सी ये वाली एन एच एन सी एच थ्री टू टाइम्स, हियर ऑल्सो एन सी एच थ्री टू टाइम्स। अब ये जो रिंग है, ये वाली ये रिंग जो है, यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, पहले मैं इसका नॉर्मल स्ट्रक्चर लिखता हूँ, देखो एन सी एच थ्री सी एच थ्री। अब देखो ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ पे शिफ्ट हो रहा है, इसका मतलब है यहाँ पर डबल बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, दिस बॉन्ड इज मूविंग हियर, सो यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा, ये बॉन्ड ऊपर वाला एज इट इज, और ये बॉन्ड यहाँ पे मूव कर रहा है तो यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा। आया समझ में? और ये जो ओ एच ग्रुप है, ये ओ एच निगेटिव आयन्स के तौर पर यहाँ से निकल रहा है, तो ओ एच निगेटिव निकल जाएगा, तो ओ एच निगेटिव दिस एच पॉजिटिव बिकम्स एच टू ओ, सो माइनस एच टू ओ, दिस क्लोराइड आयन रिमेन हियर। नाउ एज दिस नाइट्रोजन हैविंग वैलेंसी ऑफ 4, हियर इट विल बी अ पॉजिटिव चार्ज, नाउ दिस पॉजिटिव चार्ज इज स्टेबलाइज बाय दिस निगेटिव चार्ज आयन, दैट इज दी सी एल निगेटिव आयन, सो दिस इज दी स्ट्रक्चर ऑफ क्रिस्टल वॉयलेट, दिस इज क्रिस्टल वॉयलेट, क्रिस्टल वॉयलेट दैट इज अवर डाई, यही डाई हमें प्रिपेयर करनी थी। ठीक है, तो ये है क्रिस्टल वॉयलेट। अब इसका प्रिपरेशन एक बार फिर से समझ लो कि फर्स्ट स्टेप में हमें क्या करना होता है, फर्स्ट स्टेप में हमें मिचलर्स केटोन्स बनाना होता है, जो कि बनता है डाई मिथिल एनिलीन के 2 मोल और कार्बोनिल क्लोराइड का 1 मोल इनके कॉम्बिनेशन से। जो मिचलर्स केटोन्स बनता है उस मिचलर्स केटोन्स को हमें सेकंड स्टेप में कंडेंस करना होता है डाइमिथिल एनिलिन के साथ इन द प्रेजेंस ऑफ अनहेड्रस POCl3 और AsCl3। तो इसमें जो पहले कलर बेस बनेगा उसमें क्या होता है कि ये यहाँ पर कपलिंग रिएक्शंस होगी, और कपलिंग रिएक्शन होगी और इस तरह का हमें कलर बेस मिलता है। ये कलर बेस में क्योंकि ये नाइट्रोजन के ये लोन पेयर इस रिंग के कॉन्जुगेशन में हैं, तो ये रेजोनेंस में इन्वॉल्व होते हैं और इस तरह की इनमें मूवमेंट होती है पाई बॉन्ड की और नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स की, और यहाँ पे बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, यहाँ पे मतलब ये बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट होगा और यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, यानी कि ये रिंग और इस कार्बन के बीच में यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा और यहाँ से ओ एच निगेटिव निकल जाएगा। ये ओ एच निगेटिव इस एच पॉजिटिव के साथ एच टू ओ, और ये जो रिमेनिंग क्लोराइड आयन है ये क्लोराइड आयन इसको स्टेबलाइज करेगा, तो ये होता है क्रिस्टल वॉयलेट, ये होता है क्रिस्टल वॉयलेट, दिस इज द प्रिपरेशन ऑफ क्रिस्टल वॉयलेट। सो इसको अगर हमें समराइज करना है, इस सेकंड स्टेप को हमें समराइज करना है, तो किस तरह से ये सेकंड स्टेप थी,
देखो हमने पहले क्या किया है, पहले लिया है हमने मिचलर्स कीटोन, पहले क्या लिया है मिचलर्स कीटोन प्लस उसके साथ क्या लिया है डाइमिथिल एनिलीन, डाइमिथिल एनिलीन पहले लिया है डाइमिथिल एनिलीन और कंडेंसेशन के लिए यूज किया है अनहाइड्रस POCl3 और AlCl3 ये यूज किया है। इनके कॉम्बिनेशन से क्या मिलता है कलर बेस, इस तरह का कंडेंसेशन होता है और उससे मिलता है कलर बेस। और ये जो कलर बेस है इसको इसमें से जब H2O माइनस H2O होगा तो फाइनली हमें मिलेगा क्रिस्टल वॉयलेट, क्रिस्टल वॉयलेट। तो इस तरह का जो सेकंड स्टेप है इसकी समरी इस तरह से बनती है। सो दिस इज द प्रिपरेशन मेथड फॉर द क्रिस्टल वॉयलेट। इट इन्वॉल्व्स टू स्टेप्स, स्टेप वन फॉर्मेशन और द प्रिपरेशन ऑफ द मिचलर्स कीटोन, सेकंड वन द सेकंड स्टेप इज द कंडेंसेशन ऑफ मिचलर्स कीटोन्स विद द डाइमिथिल एनिलीन विच गिव्स द कलर बेस, ऑन डिहाइड्रेशन इट गिव्स क्रिस्टल वॉयलेट। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू।